गाड़ी कस्टमर के पास जा रही है, लोड हो के पास हो गई है। जैसे कि आप वेलकम बैक गाइस, ये डॉज चैलेंजर आई हुई है गाड़ी, 2020 का मॉडल है। और इसका मैं आपको दिखाऊंगा कि बहुत ज़्यादा गंदा काम किया है। गाड़ी का चेसिस जो है इतना डैमेज नहीं था, लेकिन जिस भाई ने गाड़ी बनवाई उसके बाद जो है चेसिस का डेंट नहीं निकाला, सिर्फ उसमें माजून ही माजून भर दिए। मरूर वालों ने पेचकस मारा, उसके ऊपर पूरा माजून पेचकस अंदर जा रहा है, तो उन्होंने डायरेक्ट जो है CCM में गाड़ी को डाल दिया। CCM में जब गाड़ी को डाला तो वो बंदा तो बहुत गुस्सा में आ गया, क्योंकि मार्केट आपको पता है गिर जाती है। चेसिस CCM में आ जाए गाड़ी तो कोई लेता नहीं है, लेना पसंद नहीं करता। तो अभी ये जब गाड़ी लिफ्ट पे लगेगी तो मैं आपको इसका दिखाऊंगा नीचे से क्या हालात हैं। गाड़ी बहुत माशाल्लाह से साफ़ है और चली हुई भी बहुत कम है, सिर्फ 24,000 किलो वो माइल्स चली हुई है, 24,000 माइल्स। पीछे भी इसकी सीट आई है और गाड़ी पर्ल वाइट कलर के अंदर है, ये आप देख सकते हैं। लेकिन बस मसला ये किया है कि वो ये CCM के अंदर आ गई है गाड़ी, बस ये उसको दुख है अभी। अगर वो सही डेंट निकालता प्रॉपर तो गाड़ी CCM में नहीं आती, डायरेक्ट गाड़ी पास हो जाती। तो वीडियो में बने रहें, अभी आपको दिखाता हूँ कि क्या हालात है चेसिस का। और जो है अजीब व गरीब काम इसमें हुआ था, मैं आपको दिखाऊं। ये देखें आप, ये चेसिस इसका चेंज नहीं किया, दूसरे गैरेज पे इसका डेंट निकला है, लेकिन गाड़ी का चेसिस आउट था। CCM के लिए हमारे पास आई है, ये देख रहे हैं आप, ये इस पर वो लगी हुई हैं, ये देखें रगड़ाइयाँ। इवन इस चेसिस का पूरा पेंट के ऊपर जो है सैंडिंग पेपर मारा है। मैं दूसरा चेसिस आपको दिखाता हूँ, ये इस पर हाइड्रोलिक जैक लगा हुआ है। खैर मैं वीडियो बनाने में लेट हो गया, चेसिस इसका रिपेयर कर दिए, दोनों आगे के चेसिस जो है बेंड थे। तो ये आप देखें आप, गाड़ी फ्रंट से एक्सीडेंट थी। ये देखें उस वाले चेसिस का पेंट देखा था आपने, बिल्कुल सैंडिंग पेपर लगा हुआ था, इस पर जो है कुछ भी नहीं लगा हुआ। अब मैं आपको स्क्रीन पे लेके चलता हूँ, ये कैमरा चल रहा है गाड़ी में। ये देखें माशाल्लाह से दोनों चेसिस इसके हमने 10/10 कर दिए। अभी ये गाड़ी हर चैनल पे पास होगी, ये आपके सामने प्रूफ है। और ये गाड़ी खड़ी हुई है, सामान सारा खोला है, फ्रंट से सामान बचाया है ताकि टूटे नहीं। तो अभी इसको रिपेयर करने के बाद ना, रिपेयर हो गया है, अभी हमको सेम ऐसे ही करना है जेन्युइन जैसा ना, जैसा इस पर मैट का पेंट हुआ हुआ है। और मैं आपको वो वाला दिखाऊं तो इस पर जो है सैंडिंग पेपर लगा हुआ है, ये शाइन कर रहा है, आप देख सकते हैं ये शाइन कर रहा है। इसका पेंट उतार दिया है, तो इसको सेम वैसे ही पुराना करना है, पुराना पेंट करना है इस टाइप के कलर में। तो फिर ये गाड़ी पास हो जाएगी इंशाल्लाह। तो वीडियो को लाइक किया करें, सपोर्ट किया करें, वीडियो पूरी देखा करें ताकि आपकी समझ में आए, और कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें। डॉज चैलेंजर आपको दिखाई दी, माशाल्लाह से क्लियर कर दिया है। बाकी अगर वो नया चेसिस डलवा लेता ना तो काफ़ी वो हो जाती, क्या नाम है, खूबसूरती आ जाती। अभी ये चेसिस पे पेंट हो रहा है, ये आप देखें शौकत भाई पेंट कर रहे हैं। पहले ये माजून लगती है, ये आप देखें, पता भी नहीं चलेगा ये ऐसा काम होगा। मेहनत होती है गाड़ी पे, इतनी जल्दी नहीं होता। लोग समझते हैं बस खींच दिया और चेसिस बन गया। अभी आपको पहले दिखाया था और अब देखें कितना फ़र्क है चेसिस में। ये पूरा पेपर लगा के इस पर प्राइमर भी लगेगा, पेंट भी होगा, 2-3 कोट जितने भी होते हैं, फिर फिनिशिंग भी दी जाएगी, सब कुछ होगा। फिनिशिंग होगी तो गाड़ी पास होती है, ऐसे पास नहीं होती, इस पर मेहनत होती है भाई। ये डॉज चार्जर आपको दिखाई दी, ये पास हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। जो ये हमने कल बनाई थी, वीडियो भी डाली थी इसकी, CCM करा है, इसके चेसिस बनाया है, ये भी जो है क्लियर हो गई है। पासिंग रिपोर्ट भी जो है मैं आपको शो कर दूंगा इसकी, आप उसको देखें। CCM में पास हुई है, लेकिन पास हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। काम वो करो जिसका रिज़ल्ट भी आए। हमारा गैरेज का ये गाड़ी कस्टमर के पास जा रही है, लोड हो के पास हो गई है, जैसे कि आपको बताया है पहले, दिखाई है पासिंग रिपोर्ट भी इसकी। डॉज चार्जर है ये जा रही है रिकवरी में। हर चीज़ प्रूफ के साथ होती है इधर काम। ये देखें आप, सारे कस्टमर हैप्पी हैं माशाल्लाह से, अल्हम्दुलिल्लाह। काम आप अच्छा करेंगे, दिल से करेंगे, नेक नियति से करेंगे, कुछ भी नहीं होगा, आपको कामयाबी मिलेगी। मेहनत करते रहें,
कुदरत आपकी मेहनत का एक ज़र्रा भी ज़ाया नहीं होने देगी। ये आप देख रहे हैं, हर चीज़ लाइफ के साथ डेली वीलॉगिंग होगी। और मुझे कमेंट्स में बताएं कि आपको कैसा लगता है, वीलॉग देखना अच्छा लगता है या नहीं लगता है, या टाइम ज़ाया होता है, आपको कुछ सीखने को मिलता है नया या नहीं।